हेलो गाइस, तो आज हम लोग आ गए हैं, अब जोशीमठ में है। व्यू यार कितना प्यारा है, कितना प्यारा है यार। भाई पहाड़ तो होते हैं खूबसूरत यार, नो डाउट, पर पहाड़ में जो जाम होता है उसको भी थोड़ा दिखाओ। चलो अब मैं दिखाऊंगी कि मैंने ये क्यों वीडियो बनाई है। सी सरप्राइज। यहाँ लग गया है ट्रैफिक, बहुत तगड़ा जाम है क्योंकि आगे एक बहुत बड़ा पत्थर गिर चुका है तो रास्ता बंद कर दिया है। तो जो हमारी जिंदगी में गिरा मज़ा आ रहा है। और रुक के जब जितनी देर हमारी गाड़ी रुकी है उतनी देर हम लोग फोटो क्लिक करा रहे हैं।